दोस्तों आज हम लोग बनाएंगे बिना गैस जलाए बची हुई रोटी से लड्डू। तो चलिए बनाते हैं। ये मेरे पास कुछ बची हुई रोटी है, इसे मिक्सर में ग्राइंड करके इसका चूरा बना लेंगे। ये 50 ग्राम नारियल है, इसे भी हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। ये 50 ग्राम गुड़ है, इसे भी मिक्सर में आपको ग्राइंड कर लेना है। ये थोड़ा चिपचिपा होगा तो चम्मच से आपको निकाल लेना है। फिर इसमें हम 1 चम्मच घी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से हम मिलाएंगे। फिर हाथों में हम थोड़ा सा और घी लगाएंगे और इसके लड्डू बना लेंगे। ऐसे ही आपको सारे लड्डू बना लेने हैं और स्वाद में भी ये बहुत ही अच्छा बनता है। Likey